أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. صدق الله العظيم. بزرگو اور پیارے بھائیو، سلیمان علیہ السلام والسلام اور ملکہ سبا یعنی بلقیس کے قصے سے جو اسباق اور جو آداب ہمارے لیے مفید ہے اس کا بیان چل رہا ہے. گزشتہ کل ہم نے سنا تھا کہ بلقیس کی کارندے یعنی بلقیس کے آدمی جب بہت سارے تحفے اور ہدیے لے کر سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے تھے تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ان ہدیوں کو واپس کر دیا تھا اور کیا فرمایا تھا، قال اتمدوننی بمال، کیا تم مال کے ذریعے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم، تم کو جتنا دیا ہے اللہ نے اس سے کئی گنا زیادہ مجھ کو دیا ہے، اور مجھے جو دیا ہے وہ تمہارے مال سے بہتر ہے، مجھے مال کی ضرورت نہیں ہے. بل انتم بہدیتکم تفرحون، بلکہ تم ہی اپنے مال سے یعنی اپنے ہدیوں سے خوش رہو، مجھے تمہارے ہدیوں کی ضرورت نہیں ہے. یعنی سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ہدیے واپس بھیج دیے. اب سوال یہ ہے کہ کیا کسی کافر کا ہدیہ قبول کرنا جائز ہے یا نہیں ہے؟ کوئی غیر مسلم کوئی گفٹ دے، ہدیہ دے، تو اس کو قبول کرنا جائز ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو جاننا چاہیے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ملکہ بلقیس کا ہدیہ قبول نہیں فرمایا تھا. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ کافر کا ہدیہ قبول کرنا یا تو جائز نہیں ہے یا تو بہتر نہیں ہے، دو میں سے کوئی ایک بات ہے، یا تو جائز نہیں یا تو بہتر نہیں. اب اس مسئلے کی تحقیق یہ ہے، یعنی مسئلہ یہ ہے کہ کافر کا ہدیہ قبول کرنے میں اگر اپنی خود کی یا مسلمانوں کی کسی مصلحت میں خلل آتا ہو، ان کے حق میں رائے کی کمزوری پیدا ہوتی ہو،
तो उनका हदिया कबूल करना जायज नहीं होगा। दुहुल मानी में ये बात नकल की गई है, यानी अगर ऐसा है कि आज अगर काफिर का हदिया कबूल कर लिया, किसी गैर मुस्लिम की गिफ्ट कबूल कर ली, तो आगे चलकर हक बात उनके सामने बोलना मुश्किल हो जाएगा, हमारी राय कमजोर हो जाएगी, या कल उठकर मुसलमानों को नीचा देखना पड़ेगा, या मिसाल के तौर पर आज कोई काफिर मस्जिद बनाने में मुसलमानों की मदद कर रहा है, कुछ पैसे वगैरह दे रहा है, अगर आज हम उसको कबूल कर लेंगे तो कल जबकि वो लोग अपना मंदिर बनाएंगे उस वक्त हमें भी कुछ देना पड़ेगा। अगर ऐसी पोजीशन है तो इस सूरत में उनका हदिया कबूल नहीं करना चाहिए, किसी अच्छे उज्र को पेश करके उनके हदिये को वापस कर देना चाहिए। अगर ऐसी बात नहीं है, काफिर भी शरीयत के कामों में खर्च करने को अपने नजदीक सवाब का काम समझता है, पुण्य का काम समझता है, और मुस्तकबिल में उसके दिए हुए का बदला हमें देना न पड़ता हो, या हमारी किसी मसलहत के खिलाफ न हो, तो इस सूरत में गैर मुस्लिम का हदिया कबूल करना जायज होगा। अगर कोई दीनी मसलहत उसके हदिये के कबूल करने की दाई हो, मसलन अगर हदिया कबूल कर लिया जाए तो हमें ये उम्मीद हो कि काफिर मानूस होकर इस्लाम से करीब होगा, फिर उम्मीद है कि मुसलमान भी हो जाए, या ऐसा आदमी है कि अगर उसका हदिया हम कबूल कर लें तो उसके किसी शर और फसाद से हम महफूज रह सकेंगे, तो ऐसी सूरत में काफिर का हदिया कबूल करने की गुंजाइश है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत इस मामले में यही रही है कि बाज़े काफिरों का हदिया आपने कबूल फरमा लिया और बाज का रद्द कर दिया। उम्दतुल कारी शरह बुखारी किताबुल हिबा में और शरह सियर कबीर में हजरत काब बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत किया गया है कि बरा का भाई आमिर बिन मलिक मदीना तय्यबा में किसी जरूरत से पहुंचा, उस वक्त वो अभी मुशरिक और काफिर था। उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दो घोड़े और दो जोर कपड़े का हदिया पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हदिया ये कहकर वापस कर दिया कि हम मुशरिक का हदिया कबूल नहीं करते। इयाज बिन हिमार मुजाशी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक हदिया पेश किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे सवाल किया कि क्या तुम मुसलमान हो, उसने कहा कि नहीं, तो आपने उनका हदिया भी ये कहकर वापस लौटा दिया कि मुझे अल्लाह ताला ने मुशरिकीन के हदिये लेने से मना फरमाया है। तो इन रिवायतों से मालूम होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिर और मुशरिकीन के हदिये वापस फरमा देते थे, कबूल नहीं फरमाते थे। लेकिन इसके मुकाबले में ये रिवायतें भी मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज मुशरिकीन के हदियों को कबूल फरमाया है। एक रिवायत में है कि हजरत अबू सुफियान अभी मुसलमान नहीं हुए थे, मुशरिक ही थे, तो मुशरिक होने की सूरत में अबू सुफियान ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक चमड़ा हदिये में भेजा, आपने उसको कबूल फरमा लिया। इसी तरह एक नसरानी ने एक रेशमी हरीर का बहुत चमकता हुआ कपड़ा हदिये में पेश किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको भी कबूल फरमा लिया। तो खुलासा कलाम ये कि काफिर और मुशरिक का हदिया कबूल करने और न करने के बारे में
जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दोनों तरह की रिवायतें साबित हैं। आपने कुछ गैर मुस्लिमों से हदिया कबूल भी फरमाया है और कुछ लोगों का हदिया वापस भी कर दिया है। मुमकिन है कि उसका सबब यह हो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज का हदिया वापस लौटा देने में उस आदमी के इस्लाम की तरफ माइल होने की उम्मीद हो, वहां आपने रद्द कर दिया हो, यानी आपको ये महसूस हुआ हो कि फूला आदमी बहुत दिल से हदिया दे रहा है, अगर मैं रद्द कर दूंगा तो उसको ये एहसास पैदा होगा कि मेरा हदिया इसलिए रद्द कर दिया गया चूंकि मैं मुसलमान नहीं हूं, अगर मैं मुसलमान होता तो मेरा हदिया कबूल कर लिया जाता, शायद ये एहसास पैदा हो और वो आदमी मुसलमान हो जावे, इसलिए हुजूर ने उसका हदिया रद्द कर दिया। और बाज का हदिया कबूल करने में उसके मुसलमान हो जाने की उम्मीद थी कि अगर उसका हदिया रद्द कर दिया जाएगा तो फिर वो इस्लाम के करीब नहीं आएगा, और अगर हदिया कबूल कर लिया जाएगा तो वो इस्लाम के करीब आएगा। तो जिसके बारे में ये एहसास हुआ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हदिया कबूल फरमा लिया। अब यहां पर सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाकिये में मलिका सबा यानी बिल्किस का ये कहना, यानी जब बिल्किस ने सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हदिये भेजे थे उस वक्त उसने ये कहा था कि मैं उनका इम्तिहान लेती हूं कि वो सच्चे नबी हैं या फिर कोई एक बादशाह है जिनको हमारा मुल्क चाहिए, मुल्क पर कब्जा चाहिए, अगर नबी होंगे तो ये हदिये नहीं लेंगे और अगर सिर्फ बादशाह होंगे हमारे ऊपर कब्जा करना चाहते हैं तो हदिया ले लेंगे। तो मलिका का ये कहना कि नबी होंगे तो हदिया कबूल नहीं करेंगे, ये इस वजह से नहीं था कि नबी के लिए मुशरिक का हदिया कबूल करना जायज नहीं है, ऐसी बात नहीं है। नबी के लिए भी मुशरिक का हदिया जबकि कोई मसलिहत हो, हिकमत हो, कबूल करना जायज है, कोई हरज नहीं है। मलिका ने जो ये कहा था वो इसलिए कहा था कि उसने जो हदिये और गिफ्ट और तोहफे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में भेजे थे वो बतौर रिश्वत के भेजे थे कि अगर इन हदियों के जरिए मामला ठीक हो जाता है तो ठीक है, तो बतौर रिश्वत के भेजे थे। तो ये कहना सही नहीं होगा कि नबी के लिए किसी मुशरिक का हदिया कबूल करना जायज नहीं है। नबी भी मुशरिक का हदिया कबूल कर सकते हैं जबकि हदिया कबूल करने में कोई हिकमत और मसलिहत हो, और हमारे लिए भी यही हुक्म है कि जब कोई हिकमत और मसलिहत हो तो हम काफिर का हदिया कबूल कर सकते हैं। फिर मलिका सबा यानी बिल्किस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में आ पहुंची, उसके बारे में तफसीर की किताबों में लिखा है, मारिफुल कुरान मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब में ये लिखा है कि कुर्तुबी ने तारीखी रिवायात के हवाले से लिखा है कि बिल्किस ने जो कासिद भेजे थे हदिये लेकर वो खुद भी मरऊब होकर वापस हुए और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जंग का ऐलान सुना दिया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यूं कहा था कि अल्लाह तआदु अलैया वातुनी मुस्लिमिन, कि मेरे पास फरमा बरदार होकर आ जाओ, अंतुम भी हदीयतिकुम तफरहून, अपने हदियों से तुम खुश रहो। फिर क्या कहा था, इर्जि इलैहिम फलनातियन्नहुम बिजनूदिल्ला किबल लहुम बिहा, कि जाओ उनसे कह दो कि अगर तुम फरमा बरदार होकर हमारे पास नहीं आओगे तो हम एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होंगे। तो कासिद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जंग का ऐलान लेकर आया, बिल्किस को सुना दिया। तो बिल्किस ने अपनी कौम से कहा कि पहले भी मेरा यही ख्याल था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम दुनिया के बादशाहों की तरह बादशाह नहीं है, बल्कि अल्लाह की तरफ से कोई खास मनसब भी उनको मिला है और अल्लाह के नबी और रसूल से लड़ना गोया अल्लाह का मुकाबला है और अल्लाह का मुकाबला करने की हम में ताकत नहीं है। ये कहकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिरी की तैयारी शुरू कर दी। 12,000 सरदारों को अपने साथ लिया,
जिनके तहत एक एक लाख की फौज थी। ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को हक तआला शानहु ने ऐसा रौब और जलाल अता फरमाया था कि उनकी मजलिस में कोई इब्तिदान गुफ्तगु की जुरत नहीं कर सकता था, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम की मजलिस में कोई बात की शुरुआत नहीं कर सकता था। सुलेमान अलैहिस्सलाम का इतना रौब और दबदबा था। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दूर से गुबार उठता हुआ देखा तो हाजिरी ने मजलिस से पूछा कि ये क्या है। लोगों ने जवाब दिया कि अल्लाह के नबी मलिका बिल्किस अपने साथियों के साथ आपके दरबार में आ रही है। बाज रिवायतों में है कि उस वक्त मलिका बिल्किस सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार से तकरीबन 3 मील की दूरी पर थी। अभी तो वो 3 मील की दूरी पर थी। उस वक्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने लश्कर को मुखातब करके फरमाया, या अय्युहल मलऊ अय्युकुम यातीनी बियर्शिहा क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन, के दरबारियों तुम में से कौन है जो बिल्किस का अर्श यहाँ उठा कर ले आए पहले इसके कि वो हमारे पास आ जाए फरमा बरदार बनकर। चूंकि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये इत्तिला मिल गई थी कि बिल्किस उनकी दावत से मुतासिर होने की बिना पर फरमा बरदार बनकर आ रही है, तो इरादा फरमाया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कि वो शाहाना शानो शौकत के साथ साथ एक पैगंबराना मौजिजा भी देख लें ताकि उसके ईमान लाने में ज्यादा मददगार हो। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तस्खीर जिन्नात का आम मौजिजा अता फरमाया था, शायद हक तआला शानहु की तरफ से इशारा मिला हो, जिस पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इरादा फरमाया कि किसी तरह बिल्किस का तख्ते शाही उसके यहाँ पहुंचने से पहले यहाँ ले आया जाए। इसलिए हाजिरीन को जिसके अंदर जिन्नात भी थे खिताब फरमाया कि ये तख्त लेकर आए। अब बिल्किस की पूरी सल्तनत में से तख्त को क्यों पसंद किया, वो इस शायद इसलिए किया गया कि तख्ते शाही उसकी सबसे ज्यादा महफूज चीज थी। बिल्किस ने अपने तख्ते शाही को 7 महलों के बीच में एक महफूज महल के अंदर बंद करके रखा हुआ था। उसके खुद के आदमी भी वहां नहीं पहुंच सकते थे। अब ऐसे तख्त का बगैर दरवाजे के या बगैर ताले के तोड़े इतनी दूरी से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंच जाना हक ताला शानहु की कुदरत कामिला से ही हो सकता है। ये बात उसको हक ताला शानहु की कुदरत अजीमा पर यकीन का सबसे बड़ा जरिया हो सकता था। उसके साथ इस पर भी यकीन लाजिम था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को हक ताला ही की तरफ से कोई खास मनसब हासिल है कि उनके हाथ पर ऐसी फौकुल आदत चीजें जाहिर हो जाती हैं। यानी बिल्किस की दूसरी तमाम चीजों को छोड़कर तख्त का इंतखाब इसलिए किया गया कि बिल्किस की समझ में ये बात आ जाए कि इतनी महफूज जगह से और इतनी दूर से तख्ते शाही को इतनी थोड़ी सी मुद्दत में यहां तक ले आना ये कोई आम इंसान की बात नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद से ही हो सकता है। और वाकियतन सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं और आपके साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद भी शामिल हाल है। खैर आगे बात औलल्लज़ी इंदहु इल्मु मिनल किताब, जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरबारियों से यूं कहा कि कौन है जो तख्त लेकर आवे बिल्किस का उसके यहाँ आने से पहले, तो कुरान में ये बात बयान की गई है कौन लदी इंदहु इल्मु मिनल किताब अना आती कभी। दो आदमी इस मौके पर बतौर जवाब के बोले थे, एक तो जिन्नात में से था, उसने यूं कहा था कि मैं उसका तख्ते शाही तुम्हारे पास लेकर आ सकता हूं इससे पहले कि तुम्हारी ये मजलिस खत्म हो। और फिर दूसरा आदमी था, उसने यूं कहा था कि मैं तो उसका तख्ते शाही इससे भी थोड़ी मुद्दत में लेकर आ सकता हूं।
सिर्फ तुम पलक झपकाने का जो वक्त होता है, पलक झपकने का जो वक्त रहता है उसके बकदर इंतजार करो, पलक झपकने के वक्त में मैं उसका तख्ते सही लाकर आपके पास हाजिर कर दूंगा। तो कौल लदी इंदहु इल्मु मिनल किताब, वो आदमी बोला जिसके पास किताब का इल्म था कि मैं पलक झपकते ही बिल्किस का तख्ते सही आपके पास ला सकता हूँ। तो उस आदमी से कौन आदमी मुराद है? बाज़े मुफस्सिरीन ने फरमाया कि उससे खुद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुराद है, क्योंकि कुरान कहता है इल्मु मिनल किताब, उसके पास किताब का इल्म था, और किताबुल्लाह यानी अल्लाह की किताब का सबसे ज्यादा इल्म नबी के पास होता है। तो मुमकिन है कि इससे मुराद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम खुद हो, कि वो पलक झपकने से पहले बतौर मौजिजा के मलिका बिल्किस का तख्त उठा कर ले आए हों, ये भी मुमकिन है। और बहुत सारे मुफस्सिरीन का कहना ये है, और इसी को जमहूर का कौल करा दिया गया है, कि सुलेमान अलैहिस्सलाम खुद नहीं लाए थे, बल्कि एक शख्स हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबारियों में से था, इब्ने इसहाक ने उसका नाम आसिफ बिन बरखिया बताया है, और ये कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दोस्त था। आसिफ बिन बरखिया हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दोस्त था, और बाज़े रिवायतों के एतबार से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खालाजाद भाई भी था। उसको इसमे आजम का इल्म था। इसमे आजम का खासा ये है, खासियत ये है कि इसमे आजम के साथ अल्लाह ताला से जो भी दुआ की जाती है वो कबूल होती है, और जो कुछ भी मांगा जाता है अल्लाह ताला की तरफ से अता कर दिया जाता है। अब इससे ये लाजिम नहीं आता कि क्या सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास इसमें आजम का इल्म नहीं था? सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भी इसमें आजम का इल्म था, आप भी इसमें आजम जानते थे जिसके जरिए जो दुआ मांगी जाती है कबूल होती है। लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये चाहा कि ये काम बजाय इसके कि मैं खुद करूं, मेरा कोई दरबारी करे, तो ये बिल्किस पर ज्यादा असर करेगा, यानी बिल्किस ये सोचने पर मजबूर हो जाएगी कि जिस बादशाह के दरबारियों का ये हाल है कि पलक झपकते ही इतना बड़ा शाही तख्त इतनी दूर से उठाकर यहाँ हाजिर कर सकते हैं, जब दरबारी का ये आलम है तो उसके बादशाह का क्या आलम होगा? तो खुलासा ये कि इसमें आजम वो आसिफ बिन बरखिया जानते थे, जिसके जरिए उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाह ताला ने बतौर करामत के चंद सेकंदों में पलक झपकने का जो वक्त रहता है, जितना वक्त रहता है उतने वक्त में बिल्किस का शाही तख्त लाकर सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर करवा दिया। अब ये करामत कहलाएगी। दो चीजें हैं, एक है मौजिजा और एक है करामत। खारी की आदत, जो चीजें पेश आती है, यानी ऐसी चीजें जो आम तौर पर वजूद में नहीं आती, कभी कभार हो जाती है और अकल के खिलाफ समझ में ना आने वाली होती है, अगर ऐसी चीजें किसी नबी से हो तो उसको मौजिजा कहते हैं, और अगर किसी वली से हो उसको करामत कहते हैं। तो आसिफ बिन बरखिया की ये करामत थी। खैर, फिर बिल्किस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हुई, कुछ गुफ्तगू हुई, फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथ पर मुसलमान हो गई। अब आखिरी बात इस वाक्य में ये है कि क्या बिल्किस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के निकाह में आई थी, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्किस से निकाह किया था या नहीं किया था? तो जानना चाहिए कि ये किस्सा तो कुरान में यहाँ खत्म हो गया कि बिल्किस सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथों इस्लाम ले आई। उसके आगे क्या हुआ, क्या हालात पेश आए, कुरान करीम ने इसको बयान नहीं किया है। इसी वजह से किसी शख्स ने जब अब्दुल्लाह इब्ने उयैना रहमतुल्लाह अलैह से पूछा कि क्या हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्किस के साथ निकाह किया था, तो उन्होंने फरमाया कि उसका मामला तो इस पर खत्म हो गया कि असलम तो मा सुलेमान लिल्लाह रब्बिल आलमीन, कि मैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ यानी आपके हाथ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आई। मतलब ये था कि कुरान ने यहीं तक उसका हाल बयान किया है,
उसके बाद का हाल बतलाना कुरान ने छोड़ दिया है, तो हमें भी उसकी तफ्तीश में और जांच पड़ताल में पड़ने की कोई जरूरत नहीं है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्किस से निकाह किया था या नहीं किया था। फिर भी इब्ने असाकिर ने हजरत इकरमा से रिवायत किया है कि उसके बाद बिल्किस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के निकाह में आ गई थी, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे निकाह कर लिया था और उसको उसके मुल्क पर बरकरार रखकर यमन वापस भेज दिया था। हर महीने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वहां तशरीफ ले जाते थे और 3 दिन तक वहां कियाम फरमाते थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्किस के लिए यमन में 3 बहुत उम्दा महल ऐसे तैयार करवा दिए थे जिसकी कोई मिसाल और नजीर नहीं मिलती थी। वल्लाहु सुभानहु व तआला आलम। खैर, ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और बिल्किस का वाकया यहाँ खत्म हुआ। बहुत सारी चीजें हमें जानने को मिली। ये वाकया इसलिए बयान किया गया था कि मुशरिकी ने मक्का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आप पर जो वही नाजिल होती थी उसको मानते नहीं थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन हो जाते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए अल्लाह ताला ने पहलों के वाकयात बयान किए हैं और इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि जो कोई अल्लाह और उसके नबियों की बातें मानेगा अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया और आखिरत में उनको नवाजेगा, और जो अल्लाह और उसके नबियों की बातों का इनकार करेगा झुतलाएगा तो वो दुनिया और आखिरत दोनों में नुकसान भुगतेगा। इसमें मुशरिकीन मक्का के लिए भी सबक था। आइंदा कल से नाफरमानों का किस्सा बयान किया जाएगा, यानी एक कौम समूद जिनकी तरफ हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा गया था, उन्होंने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात को नहीं माना तो अल्लाह ताला ने उनको हलाक कर दिया, ये वाकया बयान किया जाएगा। उसके बाद कौम लूत का वाकया बयान किया जाएगा। खैर, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहीं सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।